गुड मॉर्निंग क्लास, टुडे विल स्टार्ट अ चैप्टर नंबर 2 दैट इज़ रिलेटेड टू अ ज्योग्राफी पोर्शन एंड टुडेज टॉपिक इज़ ग्लोब टाइम. फॉर दिस टॉपिक वी हैव टू रिवाइज द प्रीवियस टॉपिक अगेन, दैट इज़ व्हाट डू मीन बाय ग्लोब, लैटिट्यूड एंड लॉन्गिट्यूड. सो लेट्स स्टार्ट टुडेज टॉपिक. फर्स्ट लैटिट्यूड. लैटिट्यूड इज़ एन एंगल विच रेंजेस फ्रॉम 0 degree एट द इक्वेटर टू 90 degree एट पोल्स. एज यू कैन सी इन दिस डायग्राम, हियर इज 0 degree एंड 0 degree इज ऑल्सो नोन एज इक्वेटर. 0 degree वो इमेजिनरी लाइन है जो कि अर्थ को 2 equal parts में डिवाइड करती है. एंड दोज 2 equal parts आर अपर पार्ट इज नोन एज नॉर्दर्न हेमिस्फेयर, सदर्न पार्ट इज नोन एज सदर्न हेमिस्फेयर. नाउ lines of constant latitude or parallels run east to west as circles parallel to the equator. And what are the directions of latitude? The directions of latitudes are east to west. Now let's see again this diagram. Here is a diagram of imaginary earth. Equator, north pole, south pole. North, in the northern direction there is north pole, and in the southern direction there is south pole. There are 90 latitudes in the northern hemisphere, 90 latitudes in the southern hemisphere, and there are total 180 latitudes. Now come towards longitude. Longitude, the lines of longitude extends from pole to pole. As you can see in that diagram, in the longitude the directions are from poles to poles, north pole to south pole. Let's move forward to the next diagram. Characteristics of latitude. First point, latitudes are also known as parallels as they are circles parallel to the equator. Latitudes, सभी latitudes एक समान दूरी पर होते हैं और वो एक दूसरे के parallel हैं. Parallel मतलब जब दो लाइन एक दूसरे के बराबर होती हैं उन्हें parallel बोला जाता है. तो सभी latitudes एक दूसरे को cut नहीं करते हैं, तो इस वजह से सारे के सारे latitudes एक दूसरे के parallels हैं. There are 180 latitudes around the earth. In the previous slide we have discussed about this. Total 180 latitudes earth par hain. Third point, they are at equidistance from each other. The distance between two parallels is approximately 111 km. ye sabhi ek dusre par barabar duri par sthit hain and inke beech ki duri 111 km hai. Next point, all parallels except poles are complete circle. Okay, so the latitudes start from east direction or west direction and completes a circle. So that's why all parallels, that means 0 degree, 10 degree north or 10 degree south, all completes a circle. Next point, their circumference decreases gradually from the equator to poles where they are simply points, द नॉर्थ पोल एंड द साउथ पोल. सबसे बड़ा एक अगर हम बोले लैटिट्यूड है तो वो 0 degree है. कम टू द प्रीवियस स्लाइड, 0 degree सबसे बड़ा लैटिट्यूड है. 0 degree मीन्स इक्वेटर. और वहीं बात करें हम उसकी नॉर्दर्न हेमिस्फेयर एंड सदर्न हेमिस्फेयर में, वहाँ पर जाकर धीरे धीरे जब लैटिट्यूड ऊपर जाते हैं तो सर्कमफ्रेंस कम होता जाता है, उनका जो एरिया है वो कम होता जाता है. एंड नॉर्थ पोल और साउथ पोल पर वो ओनली एक पॉइंट के रूप में दर्शाए जाते हैं. लास्ट, द इक्वेटर इज द लार्जेस्ट पैरेलल लैटिट्यूड, डिस्कस इन द प्रीवियस टॉपिक. नाउ नेक्स्ट स्लाइड, कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ लॉन्गिट्यूड. ऑल मेरिडियंस आर हाफ सर्कल्स बिकॉज दे जॉइन द नॉर्थ पोल एंड साउथ पोल, दे आर ऑफ इक्वल लेंथ. सो इन द प्रीवियस स्लाइड वी हैव डिस्कस अबाउट लॉन्गिट्यूड. लॉन्गिट्यूड्स की डायरेक्शन नॉर्थ पोल टू साउथ पोल होती है और हर एक लॉन्गिट्यूड एक हाफ सर्कल है. पूरे ये एक सर्कल है, यहाँ से शुरू होकर यहाँ ख़त्म होता है, तो ये एक हाफ सर्कल को फॉर्म करता है. Now in there are how many latitudes on the earth? There are 180 latitudes on the earth. Now if we talked about, if we discuss about longitudes, there are 360 longitudes on earth. 0 degree prime meridian, 180 degree east direction, 180 degree in the west direction. Now third point, the distance between the lines of longitude decreases from 111 km at the equator towards the pole where the distance is zero, as well as meridians meet here. Now on the equator
यहाँ पर डिस्टेंस 111 किलोमीटर होती है, और पोल्स तक जाते जाते इनके बीच की जो डिस्टेंस है वो कम होती जाती है, यहाँ पर ग्रेजुअली कम होती जाएगी, इनकी 111 किलोमीटर है, यहाँ उससे कम, यहाँ कम, और यहाँ नॉर्थ पोल पर और साउथ पोल पर जाते जाते ओनली वो मीट करते हैं एक पॉइंट के तौर पर। सो सबसे ज़्यादा दूरी यहाँ पर, उसके सबसे कम यहाँ पर होगी। नाउ फोर्थ पॉइंट, मेरिडियंस आर नॉट पैरेलल टू ईच अदर लाइक लैटिट्यूड्स। इन द प्रीवियस स्लाइड वी हैव डिस्कस अबाउट द लैटिट्यूड्स दैट ईच एंड एवरी लैटिट्यूड एक्सेप्ट नॉर्थ पोल एंड साउथ पोल आर पैरेलल टू ईच अदर, बट अगर हम लॉन्गिट्यूड की बात करते हैं तो लॉन्गिट्यूड एक दूसरे के पैरेलल नहीं होते हैं। दे मेरिडियंस आर इक्वी डिस्टेंस टू ईच अदर, यहाँ पर वो भले ही एक दूरी पर होंगे पर वो एक दूसरे को इंटरसेक्ट नहीं करते हैं और एक दूसरे के पैरेलल भी नहीं होते। नाउ नेक्स्ट स्लाइड, हियर आर द सम मेजर और मेन लॉन्गिट्यूड और लैटिट्यूड्स। फर्स्ट, 0 degree इज ऑल्सो नोन एज इक्वेटर। नेक्स्ट इज 23 degree हाफ मिनट इज ऑल्सो नोन एज ट्रॉपिक ऑफ कैंसर। उसी के ठीक नीचे हम 23 degree हाफ मिनट की बात करें तो यहाँ पर है ट्रॉपिक ऑफ कैंसर एंड हेयर इज ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन। एंड अगेन वील मूव फॉरवर्ड टू द नॉर्दर्न हेमिस्फीयर, आर्टिक सर्कल एज यू ऑल नो एज हेयर इज आर्टिक ओशियन, दैट्स वाई आर्टिक सर्कल 66.5 degree, एंड इन द सदर्न हेमिस्फीयर अंटार्कटिक सर्कल अंटार्कटिका, दैट्स वाई। सो अगेन रिवाइज 0 degree डिवाइड्स द अर्थ इंटू 2 equal parts, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर सदर्न हेमिस्फीयर, 2 poles, नॉर्थ पोल साउथ पोल, 90 degree नॉर्थ 90 degree साउथ। इंपॉर्टेंट मेजर लाइन्स, लैटिट्यूड 0 degree, इक्वेटर, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन, अपोजिट डायरेक्शन में है ये, ऊपर ट्रॉपिक ऑफ कैंसर इन द नॉर्दर्न हेमिस्फीयर एंड ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन इन द सदर्न हेमिस्फीयर। इन द नॉर्दर्न हेमिस्फीयर आर्कटिक सर्कल एंड इन द सदर्न हेमिस्फीयर अंटार्कटिक सर्कल।